Again me, waist drum. Sav dhan. Pratna ke liye yaar. Pratna shuru kar. से गले ताकि हंसते हुए निकले दम कुछ न आता नजर सुख का सूरज छुपा जा रहा है तेरी रोशनी वे बुध तो अमावस को कर दे मेरी चले आगी से डले ताकि हंसते हुए निकले हम ऐ मालिक Thank you.
living element should be thought of the game. You are the artist of your life. Don't give the paintbrush to anyone else. I repeat my thought. You are the artist of your life. Don't give the paintbrush to anyone else. Percy Garrett, Chitlin Singh, class 3rd. Thank you. International news. US China spar in first face to face meeting under Binder. Second, Russia host African peace meeting. Third, coronavirus WHO report 10% weekly rise in COVID-19 case. Second, some national news. COVID-19 surge continues. Maharashtra, Kerala and Punjab account for 76.48% of country's total activity cases. At last, some sports news. India versus England beats India and India will be brilliant mark world ahead of 14th Test 21. Second, sport. Shooting World Cup, a test event before Tokyo Olympiad. Thank you. Kachchi cadet Ruchi Adhikari class 6. Score Sainik School. Today's topic of my speech is the animals. So here I begin. There are two types of animals, which are domestic and wild animals. Domestic animals are also many types, like dog, cat, cow, goat, etc. Domestic animals are friendly. Wild animals are not friendly, like lion, tiger, leopard, etc. Wild and domestic animals are also four types. Number 1 carnivorous, number 2 herbivorous, number 3 omnivorous and number 4 scavenger. Carnivores are animals which eat only flesh, like lion, tiger, etc. Herbivorous animals are animals which eat only herbs, like cow, goat, etc. Omnivorous animals are animals which eat both grass and meat, like dog, cat, etc. Scavenger animals are animals which live on dead animals and humans like vulture and crow, etc. The all animals are friend if you have good manner. Try to help animals. Also give us many things like meat, wool, boots, etc. The animals have many abilities, more than stronger and better than human, like dog have sense of smelling and lizard can grow a new part of her body if it have cut down in accidents. The 99.9% of species of animals are extincts from our earth. The species animals which we are seeing now is only 0.1%, but nowadays the species of are also going to extinct because of hunting. Thank you. Kursi Cadet Kartikinegi, course science to Mulakar, class 8. There is an announcement. Good evening, everyone. आवाज नहीं आई आप लोगों की. Good evening, everyone. Good evening, sir. अभी तो पढ़ाई limited हो रही है, तो
थोड़ा जोश होना चाहिए, राइट? यस सर। आई एम हियर टू मेक सम अनाउंसमेंट। फर्स्ट वन इज RIMC, राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री कॉलेज। अभी RIMC का फॉर्म आ चुका है, उसका लास्ट डेट 15 अप्रैल 2021 है। तो जो भी कैडेट्स, स्पेशली दोज कैडेट्स जिन्होंने अभी SSG 6 का अपना सेकेंड अटैम्प्ट दिया होगा और वो अब SSG 6 के लिए एलिजिबल नहीं है या RMS के लिए एलिजिबल नहीं होंगे इस अटैम्प्ट के बाद जो आने वाला अटैम्प्ट है, तो वो RIMC का फॉर्म भर सकते हैं। इसके अलावा कुछ ऐसे कैडेट्स भी होंगे जो लास्ट टाइम RIMC का एग्जाम रदर दैट सैनिक स्कूल और RMS का एग्जाम दे चुके हैं पिछली बार, वो भी एलिजिबल होंगे। वो डेट ऑफ बर्थ का क्राइटेरिया क्या है वो हमने ग्रुप्स में ऑलरेडी फॉरवर्ड कर दिया है, तो वो आप देख सकते हैं। RIMC जैसा आप में से कुछ स्टूडेंट्स को पता होगा और कुछ को नहीं भी मालूम होगा, दैट वन इज दैट RIMC इज ओनली वन स्कूल ऑल ओवर द वर्ल्ड, एकमात्र ऐसा स्कूल है पूरी दुनिया में जो एक तरीके से स्कूल के अंदर ही ऑफिसर्स तैयार कर देता है। जो भी स्टूडेंट RIMC कॉलेज चले जाता है तो उसका 100% फोर्सेज में एज एन ऑफिसर सिलेक्शन होता है। तो मैं समझता हूँ कि हर स्टूडेंट को उसके लिए जाना चाहिए, उस पेपर के लिए। इट डजेंट मैटर कि आप उसको क्वालिफाई कर पाएँ कि नहीं कर पाएँ। अभी बच्चे यहाँ पे थॉट्स बोलते हैं, तो कुछ दिन पहले किसी बच्चे ने थॉट बोला कि फाइटिंग इज़ मोर इम्पॉर्टेंट देन विनिंग, लड़ना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है जीतने से। ये लड़ाई आपस वाली लड़ाई नहीं है, ये लड़ाई है किसी भी एग्ज़ाम को निकालने की, एग्ज़ाम को देने की बात जहाँ तक आती है। तो RIMC का फॉर्म अभी निकला हुआ है, उसका लास्ट डेट 15 अप्रैल है और अभी कल शाम या परसों मॉर्निंग में हमारा यहाँ से कोई ऑफिस से कोई एक बंदा जाएगा जो फॉर्म्स कलेक्ट करके लाएगा वहाँ से RIMC से, क्योंकि वो फॉर्म ऑनलाइन नहीं होता है, ऑफलाइन फॉर्म होता है। तो फॉर्म आएगा, फिर उसके बाद उस फॉर्म को फिल किया जाएगा, उस फॉर्म में आपके स्कूल से एक वेरिफिकेशन होता है, तो थोड़ा प्रोसेसिंग में टाइम लगता है, तो फिर फॉर्म आपका वापस वहीं सबमिट होता है। तो जो भी स्टूडेंट, जो भी कैडेट फॉर्म भरना चाहते हैं RIMC का, अपने पेरेंट्स से बात कर लें और ग्रुप्स में जो एज क्राइटेरिया है उस एज क्राइटेरिया को देख लें। अगर उस एज क्राइटेरिया में वो आते हैं या उन्हें कोई भी डाउट रहता है तो ऑफिस में कॉन्टेक्ट कर सकते हैं और कल तक अपना इनरोलमेंट करवा लेंगे यहाँ पे, ताकि हम उनका फॉर्म जो है वो मंगवा दें। मैंने जैसे बताया प्रोसेसिंग, उसमें कुछ कुछ फॉर्मेलिटीज़ हैं जो स्कूल्स पे भी डिपेंडेंसी है और भी चीज़ें हैं, तो थोड़ा टाइम लगता है उस फॉर्म को भरने में। तो भरने के बाद फिर वापस जाने में, फिर देहरादून वापस जाएगा फॉर्म, तो कहीं ऐसा ना हो कि आपका फॉर्म मिस हो। तो आप लोग अपने घर में बात कर लीजिए इस बारे में, और भी उसके अलावा आपके क्लास में जो बच्चे पढ़ते हैं, आपके साथ जो पढ़ते हैं या आपके आसपास जो बच्चे हैं, उनके लिए भी किसी के लिए अगर फॉर्म मंगवाना होगा तो वो भी ऑफिस में हमारे लाइजिन कर सकते हैं। जो ग्रुप में मैसेज डाला है उसमें नंबर्स वगैरह सारे मेंशन हैं, तो आप लोग अपने आप को कल तक इनरोल करवा लें हर हाल में। इसके अलावा जो दूसरा अनाउंसमेंट है वो डे बोर्डर्स के लिए है, स्पेशली जो स्टूडेंट्स मॉर्निंग से लेके इवनिंग तक स्टडी यहाँ पे करते हैं। तो कुछ पेरेंट्स का ऐसा कंसर्न आया था कि वो बच्चे दिन भर थकते हैं तो उनको थोड़ी देर रिफ्रेशमेंट के लिए मौका मिलना चाहिए इवनिंग में। तो इवनिंग में आप लोगों को टाइम दिया जाएगा, दैट इज़ फ्रॉम 3:45 to 4। आप जब अपनी क्लास में सेल्फ स्टडी के लिए शिफ्ट हो जाते हैं 3:00 तो 3:45 to 4 15 मिनट्स का आपको ब्रेक मिलेगा। अपनी ही क्लास में आप बैठिए, अगर आप कुछ फ्रूट्स वगैरह लेके आए हैं तो वो आप खा सकते हैं, पानी आप पी सकते हैं, थोड़ी देर रिलैक्स आप हो सकते हैं। जो भी टीचर्स वहाँ पे रहेंगे वो थोड़ा सा आप लोगों को प्रॉपर मॉनिटर करेंगे और आप लोगों को भी उन्हें कोऑपरेट करना है, अगर गड़बड़ कोई करेगा तो फिर हम इस ब्रेक को हटा देंगे। तो रिलैक्स हो जाइए, जो भी रिफ्रेशमेंट, जो भी फ्रूट्स वगैरह आपने अपने पास रखे हैं वो आप खा सकते हैं और पानी पी सकते हैं, रिलैक्स हो सकते हैं। वॉशरूम जाना है जा सकते हैं, लेकिन वो भी 1x1 ही होगा। लेकिन किसी भी तरीके की कोई भी ऐसी एक्टिविटी नहीं करेंगे जिससे डिस्टर्बेंस क्रिएट हो।
अदरवाइज जैसा मैंने बताया फिर हम वो ब्रेक अदरवाइज वापस ले लेंगे, राइट। एंड थर्ड वन इज अबाउट दैट कोविड 19 जो इंस्ट्रक्शंस जो SOPs हैं उनको फॉलो करने से रिलेटेड है। सभी कैडेट्स मास्क जरूर लगा के आए, सभी के पॉकेट में हैंड सैनिटाइजर होना चाहिए। किसी भी समय अगर हम औचक देखेंगे क्लासेस में सर्च करेंगे तो वो पाया जाना चाहिए आपके पास। मास्क आपके पास हमेशा होना चाहिए, आप मास्क लगा के रखिए। यहाँ पे आपकी चिन पे मास्क होना चाहिए। और जो कैडेट स्पेशली यहाँ पे स्टेज पे आते हैं थॉट न्यूज़ और स्पीच बोलने के लिए, तो जब वो बोलें तो नीचे हो उनका मास्क। इधर भी जब आप लोग प्रेयर करें या आप लोग नेशनल एंथम जब भी गाएं तो बड़े जोश से गाएं, हल्की स्माइल आपके चेहरे पे होनी चाहिए, डरे सहमे से ना गाएं, पूरे जोश से गाएं। उसे नेशनल एंथम है, उसको उसकी गरिमा को आपने बना के रखना है। और एट द सेम टाइम जो प्रेयर आप लोग आते हैं अच्छे से अपने आइज को क्लोज रखिए, आपके हैंड्स जो हैं वो अच्छे से जुड़े होने चाहिए, राइट। क्योंकि मॉर्निंग और इवनिंग दोनों टाइम हमारे यहाँ पे प्रेयर होती है, तो उस प्रेयर को इन्जॉय करें आप। जो 5 to 6 minutes जो भी टाइम, 4 to 6 minutes का जो भी ड्यूरेशन है वो आपके लिए बड़ा इफेक्टिव है। उससे आपको बड़ा रिलैक्स भी मिलेगा और एट द सेम टाइम कुछ समय के लिए आप उस ईश्वर को जरूर याद कर लेंगे जो जिसने आपको ये बहुत ही खूबसूरत ज़िंदगी दी है, राइट। इंसान का जीवन सबसे ऊपर माना जाता है, तो वो समय आपको मिल रहा है तो उसके लिए भी आपको थैंकफुल होना चाहिए, ठीक है। तो मैंने जो भी 3 अनाउंसमेंट्स करे हैं, पहला RIMC फॉर्म से रिलेटेड, सेकेंड वन इज़ दैट जो डे बोर्डर्स हैं जो मॉर्निंग टिल इवनिंग जो फुल डे के लिए यहाँ पे आते हैं उनके लिए ब्रेक, क्योंकि बाकी कैडेट्स तो घर से ही आएंगे इवनिंग में, मॉर्निंग वाले वापस लौट जाते हैं। और थर्ड वन दैट जो SOPs को फॉलो करने से रिलेटेड है, जो कोविड SOPs को फॉलो करने से रिलेटेड, राइट। दैट्स ऑल फ्रॉम माई साइड, थैंक यू। अकेडमी सावधान कर। जन गण मन अधिनायक जय हे Departure will begin. Departure is just this take charge.